हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। स्टार्टिंग के बाद जो है आपका मतलब साउंड निकल रहा था गाड़ी से, बहुत आवाज़ एकदम अजीब सा आवाज़ था, तो लग रहा था कि जैसे आगे का एडजस्टर का आवाज़ है। आप देख सकते हैं कि ऐसा अगर आपका साउंड आए तभी भी तो आप ये वाला भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम लोग आपको डिटेल में बताएंगे और बने रहिए हमारे वीडियो में लास्ट तक। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए भाई। ठीक है, और चलिए फिर शुरू करते हैं। हमारे स्टार्ट वही क्या रहेगा ना। रेस दे, कुछ रेस दे दे। तो फाइनली आपने इंजन का साउंड तो सुन ही लिया होगा कि कितना साउंड है इंजन का, आवाज़ में कितना साउंड खटखटाहट आवाज़ है। तो वही अभी देखेंगे। तो बेल्ट उतार के आपको सारी पुलियाँ ऐसे चेक करना है घुमा घुमा के, जिसमें भी आपको साउंड लगेगा, थोड़ा वाइब्रेशन पता चलेगा। वही तो प्रॉब्लम है। जैसे हम लोग इस सब डायनामा का एडजस्टर का देख लिए, और नीचे वाला जो एडजस्टर का उसका पुली आवाज़ कर रहा है, तो इसको खोल के निकालते हैं पहले बाहर। आप पुली का साउंड सुन सकते हैं, कैसा साउंड, ये साउंड है पुली का। और इसका जो है ये बैरिंग जो है, ये प्रॉब्लम आ चुका है ये बैरिंग में, और ये बैरिंग को जो हम लोग करेंगे बाहर। अभी बने रहिए हमारे वीडियो में लास्ट तक, और दिखाते हैं कि कैसे इस बैरिंग को निकालते हैं यहाँ से। ठीक है, पहले इसको क्लीन कर लेते हैं बढ़िया से, और ये बैरिंग को भी निकालने के लिए लेके चलते हैं। ठीक है, तो वो सबसे पहले आपको बैरिंग का कोन ले लेना है, उसके ऊपर जो है इस तरह से बैठा देना है, और एक तो सापट लेके इस तरह से आपको थोड़ा सा मारना है। ठीक है, वो बैरिंग जो है आपका बाहर निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं कि बैरिंग जो है हम लोग का बाहर निकल चुका है। देखिए बैरिंग, और आवाज़ देखिए कितना साउंड है बैरिंग में। ठीक है, ये तो बैरिंग लगाएंगे न्यू। तो फाइनली हम लोग का न्यू बैरिंग आ चुका है, इसको ग्रीसिंग कर लेते हैं थोड़ा, और न्यू बैरिंग को करते हैं इंस्टॉल। तो अभी आपने बैरिंग का साउंड देख लिए कि ये न्यू वाला बैरिंग में एक जरा सा साउंड नहीं था। ठीक है, हम लोग घुमा उमा के भी चेक कर लिए। चलिए फिर इसको करते हैं फिर। अभी हम लोग इसको फाइनली इंस्टॉल कर चुके हैं, और अभी देख रहे हैं गाड़ी को स्टार्ट मार के कि क्या हो रहा है। अभी कूलेंट का हाउस पाइप हम लोग नहीं लगाए, पहले स्टार्ट करके चेक करते साउंड हो बंद हुआ कि नहीं हुआ। तो करते गाड़ी को स्टार्ट, बस बंद कर। गाड़ी स्टार्ट करते ही पानी छिटकने लगा, इसलिए पहले हम लोग हॉस पाइप लगा दिए, और अब स्टार्ट करके हम लोग करते हैं इसको चेक फाइनल। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग का गाड़ी का साउंड जो है कितना मस्त हो चुका है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।